हेलो एवरीवन। आज हम बात करते हैं फीवर और कफ एंड कोल्ड, ये तीनों 2 घंटे में कैसे ठीक किया जाए। ठीक है, देखो फीवर एंड कफ एंड कोल्ड अगर होता है तो इसका मेन रीजन जो है वो है कोई फ्लू वायरस या बैक्टीरिया जो बॉडी में बाहर से अटैक किया है, अंदर घुस गया है, अंदर एंटर कर चुका है और वो मल्टीप्लाई कर रहा है। देखिए वायरस बैक्टीरिया का टेंडेंसी होता है जब भी वो लिविंग थिंग्स के अंदर जाती है ना, ह्यूमंस के अंदर जाती है तो वो कंटिन्यू मल्टीप्लाई करती है। उसके बाद हमारे सेल्स को मारने लगती है, सेल्स का जगह लेने लगती है। ठीक है, तो इसके वजह से कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो जाता है। ठीक है, तो ये जो और इसी टाइम क्या करते हैं, जब भी बॉडी में एंटर करती है ना तो हमारे सबसे पहले म्यूकोसल इम्यूनिटी होती है, वो माउथ से यहाँ तक रहती है, गले तक। ठीक है, तो वो सबसे पहले वही उसको रोकती है, फाइट करती है। ठीक है, और जो व्हाइट ब्लड सेल है जो कफ के रूप में आता है वो उसको अटैक करती है, उसको अपने अंदर ये करके उसको मारती है। ठीक है, मारती है, उसको थ्रो आउट करती है। और बॉडी क्या करती है, साथ में फीवर क्रिएट करती है, क्योंकि जब भी कोई भी फ्लू आता है ना वो डिस्ट्रॉय होता है इस हीट टेम्परेचर में। आप देखना कि जब भी गर्मी के टाइम में होता है ना ये फ्लू बहुत कम होता है या रेयर केस में कभी हो जाता है, लेकिन जब भी ठंड आती है ना ये फ्लू हर किसी को होना ही होना है। मैक्सिमम केस में हर किसी को ही होता है, हर एक साल हर किसी को होता ही होता है। ये एक्चुअली वायरस और बॉडी के हमारे बीच एक मतलब आप कह सकते हो कम्युनिकेशन है। देखिए जैसे कि मान लो कोई सोल्जर है आर्मी वगैरह में, अगर उनको ट्रेनिंग ना दिया जाए तो वो फाइट नहीं कर पाएंगे, इसीलिए पर डे उनको ट्रेनिंग दिया जाता है, मॉर्निंग में उठाया जाता है। इसी तरह बैक्टीरिया वायरसेस है ना, ईयर 1 साल में या 1.5 साल में बॉडी उसको एंटर करने देती है ताकि इम्यूनिटी एक्टिव हो और उसको फाइट करे और इसको ताकि एक्टिव हो और वो मतलब सीख के रखे, ताकि फ्यूचर में कोई डेंजरस बैक्टीरिया वायरस से आ सके तो वो एकदम एक्टिव रहे और उसको किल कर सके। तो ठीक है, तो अगर आप देखोगे ना साइंटिफिकली देखोगे तो हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे बैक्टीरिया वायरसेस ऑलरेडी होते हैं, लेकिन क्या होता है कि हमारा इम्यूनिटी जब अच्छा होता है और वो एक्टिव रहता है तो उसको मल्टीप्लाई नहीं करने देता। अगर 1-2 होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक्चुअली अगर आप आज हेल्दी लोगों में ले लो और उसको ट्यूबरकुलोसिस, जितने भी अभी करेंटली जितने भी बैक्टीरिया वायरसेस है सबसे ज्यादा अगर डेंजरस बोला जाए तो वो ट्यूबरकुलोसिस का है, जो टीबी बोलते हैं। ठीक है, तो टीबी का अगर टेस्ट किया जाए ना अपने हेल्दी लोगों पे 1000 लोगों पे अगर टेस्ट किया जाए तो 10% लोगों पे वो पॉजिटिव दिखाएगा, जबकि उनको कोई सिम्टम नहीं है। क्योंकि ये जो बैक्टीरिया वायरसेस होते हैं ना और ये बॉडी के बीच एक कम्युनिकेशन बन जाता है कि आप मल्टीप्लाई मत करो, हम आपको डिस्ट्रॉय नहीं करेंगे। देखिए हमारी जो बॉडी है ना वो मैं नहीं बना, वो एक्चुअली 70% जर्म्स है। जर्म्स में ये फ्रेंडली भी है, फ्रेंडली ज्यादातर है, और ये जो फ्रेंडली जर्म्स है ना वो हमारे डाइजेशन में वो बहुत सारे काम करती हैं हमारे लिए। तो हम देखा जाए तो 70% हम जर्म्स ही हैं। ठीक है, तो इस बैक्टीरिया वायरस से कभी डरना नहीं चाहिए। आजकल जैसे कि आज के टाइम पे ऐसा हुआ है कि लोगों में इतना ज्यादा फेयर क्रिएट किया गया ना, एक्चुअली ये क्रिएट किया गया है। अगर देखिए जब भी हम फियर आती है ना तो हमारी इम्यूनिटी लो होती है। अगर सराउंडिंग जैसे घर में लोगों को बंद कर दिया जाए तो उसमें क्या होता है, उसकी इम्यूनिटी लो होती है, माइंड जो है डिस्टर्ब होती है, माइंड डिप्रेशन में चला जाता है। ठीक है, तो इससे क्या होता है हमारी इम्यूनिटी डाउन होती है और बैक्टीरिया वायरस उस टाइम पे मल्टीप्लाई करती है। मान लो लंग्स में इम्पैक्ट कर दिया, जैसे आजकल का जो अभी का वायरस है, मैं नाम नहीं लूंगा, वो लंग्स में इन्फेक्ट करती है। ठीक है, तो उसके बाद निमोनिया होता है। ठीक है, तो ये तभी होता है जब इम्यूनिटी डाउन होती है। तो इम्यूनिटी डाउन होती है डर से। ठीक है, तो डरना नहीं चाहिए। देखिए फीवर एंड फ्लू एक नॉर्मल चीज है। ये जब इंसानियत, देखो एक्चुअली ये जो इंसानियत स्टार्ट हुआ है ना, प्राणी जीव ये स्टार्ट हुआ, इससे भी पहले ये लोग थे। जो हमारा जो ये ब्रह्मांड बना है, जो ये प्लैनेट है, पृथ्वी है, अर्थ है, इससे इसका जो पहले का 1000 ईयर्स इन्होंने ही राज किया है। मतलब यही थे और कुछ नहीं था। ठीक है, और ये जो है ये दिखते भी नहीं है, इतने छोटे होते हैं, लेकिन ये जब बट इन्होंने क्या किया था, सारे ने मिल के अपना
ये किया, आपका डीएनए उसने डिस्ट्रीब्यूट किया, ठीक है, और डिस्ट्रीब्यूट करके जो फर्स्ट सेल बना जिसको जाइगोट बोलते हैं, ठीक है, उसके थ्रू ये पूरी ब्रह्मांड की जितने जीव है उसके बाद मॉडिफाई होके इंसान भी बने हैं उसी में से, ठीक है। तो ये लोग हमारे फ्रेंड है, ठीक है, इससे डरने की जरूरत नहीं है। हाँ, बस एक चीज करना है, हमारी इम्यूनिटी को अच्छा रखना है। देखो, इम्यूनिटी ही फाइट करती है। इस पूरी दुनिया में ऐसा कोई मेडिसिन बना नहीं है जो इस बैक्टीरिया वायरस से फाइट कर सके, क्योंकि ये सेल के अंदर घुस जाती है। और ऐसा कोई मेडिसिन बना नहीं है जो ट्रैवल कर सके, वो ढूंढ सके, मार सके, ऐसा कुछ बना ही नहीं है। ये इम्यूनिटी ही लड़ना पड़ता है, इम्यूनिटी ही लड़ती है, ठीक है। आप कुछ भी कर लो, कितना भी कुछ कर लो, बट इम्यूनिटी ही लड़ेगी, ठीक है। तो अपने इम्यूनिटी को अच्छा रखना है, ठीक है। तो और उसके बाद देखो, आजकल के टाइम पे जब बहुत ज्यादा फियर क्रिएट किया गया है, सब बोला बस इंजेक्शन लगा लो ठीक हो जाओगे, और एक लगा लिया, उसके बाद 2 लगा लिया, अब 3rd भी चाहिए। उसके बाद देखो यार, इस जैसे कि अभी का जो वायरस है कोरोना वायरस, तो ये जो है अपना रूप बदलती है, ये आरएनए वायरस है, तो ये रूप बदलती है, रूप बदलेगी तो टीके जो है काम नहीं करेंगे, ठीक है। एक जिसके लिए आप पहली बार बनाए हैं उसके लिए हो सकता है थोड़ा बहुत इफेक्टिव, लेकिन हर केस के लिए वो जब ये डेवलप करती है अपने आप को चेंज करती है, तो उस पर इफेक्टिव नहीं होता। जैसे ट्यूबरकुलोसिस का आप ले लो, जितने भी एंटीबायोटिक, बहुत सारे लोग हैं इतने एंटीबायोटिक्स खाते हैं ना, तो उसके वजह से जो ट्यूबरकुलोसिस आज के टाइम पे हो गया है, तो बहुत सारे ट्यूबरकुलोसिस ऐसे हैं जो रेजिस्टेंट हो गया है। मतलब ये जो एंटीबायोटिक्स है इसके रेजिस्टेंट हो गया है, मतलब डेवलप कर लिया है कि इस मेडिसिन से, इस एंटीबायोटिक से उसका कुछ होने ही नहीं वाला। तो ये जब क्रिएट होता है ना, ये जब चीजें होती है तो बहुत ज्यादा डेंजरस हो जाता है, क्योंकि उस टाइम पे कोई मेडिसिन काम नहीं करता, डॉक्टर्स मेडिसिन देते रहते हैं, ओवरडोज देते रहते हैं, और उसके साइड इफेक्ट भी होता है। जो भी मेडिसिन है उसका साइड इफेक्ट की वजह से भी लोग मरते हैं, ठीक है। और उसके बाद जो इम्यूनिटी को सप्रेस करती है, पैरासीटामोल दे के फीवर डाउन करती है। अरे यार, फीवर ही तो लड़ता है। अगर हीट दिया जाए तभी तो वो डिसइंटीग्रेट होता है, वो किल होता है। तो अगर आप फीवर को ही डाउन कर दिए तो बॉडी लड़ेगी कैसे? बॉडी इसी के थ्रू ही तो लड़ती है, ठीक है। तो फीवर को डाउन नहीं करना। अब देखो, अगर आप नेचुरोपैथी ले लो, आयुर्वेद ले लो, होम्योपैथ ले लो, कोई भी फीवर को सप्रेस नहीं करता है। सिर्फ एलोपैथी में ही ऐसा है कि फीवर आया तो बस पैरासीटामोल खिला दो और एंटीबायोटिक खिला दो और बस टेम्परेचर को डाउन कर लो, उसके बाद भाड़ में जाए, लोग मरे तो मरे, कोई फर्क नहीं पड़ता। बस इससे देखो कंफर्टेबल तो आ जाता है ना, बॉडी में कंफर्ट लेवल आ जाता है। जैसे कि मान लो एक घाव हो गया तो उसमें पेन हो रहा, तो पेन हो रहा, आपने पेन किलर खाया तो वो पेन गायब हो गया कुछ देर के लिए, वो भी हमेशा के लिए नहीं, कुछ देर के लिए, 2-3 घंटा जितने देर वो मेडिसिन का असर रहेगा उतने देर पेन गायब हो गया। लेकिन क्या घाव ठीक हो गया? ये क्वेश्चन है। तो हमारे को मतलब टारगेट ये रखना है कि फीवर को ठीक नहीं करना, बैक्टीरिया वायरस को किल करके उस फ्लू से हमारे को बाहर आना है, ठीक है। तो इसके लिए सबसे अच्छा उपाय है ये हीट एज ए मेडिसिन है, इसी को यूज करना है। तो इसको कैसे करना है? पहले आप एक बकेट पानी ले लो, ठीक है, और उसको घुटने के मतलब यहाँ पे घुटना है तो यहाँ तक पानी होना चाहिए, ठीक है। वो दोनों पैर उसमें आपने कर दिया और वहां तक पानी आपका जो गर्म होना चाहिए 40 to 43 डिग्री सेल्सियस में वो गर्म होना चाहिए। अगर आपके पास थर्मोमीटर नहीं है तो आप ऐसा काम कर लो ना कि मतलब मैक्सिमम जितना आप सह सकते हो पानी गर्म आप पैरों में रख सकते हो, ठीक है। तो पहला जो सिम्टम है ना, जैसे हल्का सा फीवरिश टाइप लगा या कफ एंड कोल्ड लगा, ठीक है, तो पहला सिम्टम जब आता है ना तभी आपको ये चीज स्टार्ट कर देना है। एक्चुअली देखो जितना आप टाइम लोगे ना, जितना आप ये करोगे, उसको देखोगे, मतलब छोड़ दोगे, तो उतना वो मल्टीप्लाई करेगा और उतना प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। जितना वो मल्टीप्लाई करेगा, जितना वो बढ़ेगा, उतना बॉडी को फाइट करने में और इसको निकालने में उतना ही टाइम लगेगा। तो फर्स्ट सिम्टम जब आए तभी आपको करना है, ठीक है। तो आपने बकेट पानी लेके उसको घुटने से नीचे कर दिया, रख लिया और उसमें 40 से 43 डिग्री सेल्सियस में उसको गर्म कर लिया, ठीक है।
अगर आपको थर्मोमीटर नहीं है तो आप इतना जितना ज्यादा सह सकते हो उतना गर्म होना चाहिए, ठीक है। और उसमें दोनों पैर डाल दिया आपने और उस ऊपर से कपड़ा रख दिया, ठीक है, ताकि वो जो पानी है वो थोड़ा सा गर्म ही रहे, मतलब ठंडा ना हो, ठीक है। और उसके बाद अगर इसको आधा घंटा आपको रखना है, ठीक है। और पानी जैसे मान लो हल्का सा ठंडा हो गया तो आपको एक मग वहां से निकालना है और दूसरा एक बकेट रखना है बॉयल किया हुआ पानी, और उसको हल्का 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 आपको डालना है ताकि ये जो टेम्परेचर है ना और ये मेंटेन रहे। और ऊपर से क्या करना है, आपको एक शॉल ओढ़ लेना है, ठीक है, अच्छे से शॉल ओढ़ना है ताकि ये जो गर्मी है, देखो एक्चुअली ये हीट एज ए मेडिसिन है, तो गर्म जितना ज्यादा बॉडी को गर्म फील होगा ना, गर्म लगेगा, इतना ही जल्दी ये फीवर जो है ठीक होगा और बैक्टीरिया वायरस किल होंगे, ठीक है। तो इसलिए ये आप कंबल ओढ़ लो, ठीक है, कंबल ओढ़ लो और शिप शिप करके साथ में पानी पीना है, ठीक है। एक गिलास पानी ले लिया, उसमें एक नींबू आपने निचोड़ लिया, ठीक है। और जो पानी है वो 80 डिग्री सेल्सियस तक होने चाहिए, ठीक है, मतलब टंग वगैरह जल ना जाए, जितना आप सह सकते हो उतना पानी गुड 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 करके मतलब कंटिन्यू पीना है आधे घंटे तक, ठीक है। और ये भी पानी अगर जैसे गर्म रहे, ठीक है, उसके लिए क्या करना है, आपको एक कैटल लेना है, इलेक्ट्रिक कैटल, ठीक है, और उसमें गर्म रखना है और उसमें थोड़ा थोड़ा मिलाते रहो, ठीक है, ताकि वो ठंडा ना हो जाए। और इसको शिप शिप करके आप कंटिन्यू पीना है। जैसे थ्रोट है, ये शिप शिप पियोगे ना तो ये जो थ्रोट है वो भी आपका थोड़ा हीटअप हो जाएगा। और ये जो हीटअप होता है ना, 1 डिग्री सेल्सियस तक जब बढ़ जाता है ना यहाँ का टेम्परेचर, तो यहाँ पे जो बैक्टीरिया वायरसेस होते हैं वो किल होने लगते हैं, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक यहीं पर वायरस बैक्टीरिया रहता है स्टार्टिंग मोमेंट पे, ठीक है। अगर वो नीचे जाता है, जैसे कि बहुत लोग पैरासीटामोल वगैरह एंटीबायोटिक्स वगैरह उस टाइम ले लेते हैं, तो वो यहाँ वो इम्यूनिटी को डाउन करती है, वो नीचे जाता है, उसके बाद पूरे बॉडी में फैलता है, प्लेटलेट डाउन होते हैं, आपका इन्फेक्शन पैदा करता है और उसको निमोनिया पैदा करता है बहुत बार, और इंसान मरता है, ठीक है, इसी के वजह से मरता है। अदरवाइज बैक्टीरिया वायरस से कोई नहीं मरता। अगर आप नेचुरली इसको क्योर करोगे तो डेफिनेटली किसी को प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो यही आपको करना है। और उसके बाद आपने शिप शिप करके पानी पिया, ठीक है। और इसके साथ आपको क्या करना है, जैसे मान लो आपने एक कंबल ओढ़ लिया और आपको ज्यादा गर्मी लग रही ना, क्योंकि आप पूरे हर तरफ से अपने हीट अप कर रहे हो बॉडी को। अगर बहुत ज्यादा गर्मी लगने लगे, पसीना निकलने लगे, तो थोड़ी देर आप खोल दो, ठीक है। या तो आप टॉवल लेके, हल्का सा गर्म टॉवल लेके ये सिर पे रख सकते हो, ठीक है। वो अगर नहीं करना चाहते हो तो आप उस टाइम पे थोड़ी देर के लिए आप निकाल लो टॉवल को, उसके बाद फिर से उसको ओढ़ लो, ठीक है। इस तरह से आपको हाफ एन आवर इसको करना है, ठीक है। और उसके बाद हाफ एन आवर हो गया मान लो, उसके बाद आप वहां से उठ गए, और क्या करना है, एक सॉस का बोतल लेना है, प्लास्टिक का बोतल आता है, उसको 40 डिग्री टेम्परेचर पे उसको ये करना है, ठीक है, पानी को गर्म करना है और सॉस के बोतल में वो डालना है। और वो जो सॉस का बोतल होता है ना, वो हल्का सा निडल जैसा होता है, सिरिंज जैसा, तो उसको हल्का सा काट देना है ताकि वो मतलब इतना सा होल हो जाए और उसके थ्रू पानी पास हो। तो उसको ऐसे करके हल्का सा झुकना है और एक हल्का सा ऐसे टिल्ट करना है, और एक नोज से उसको पानी ऐसे प्रेशर डालना है, और एक नोज से वो पानी जाएगा, दूसरे नोज से वो निकलेगा, ठीक है। ये इसको जल नीति कहते हैं। ये आयुर्वेद में बहुत अच्छा, आयुर्वेद में ये बहुत अच्छे से यूज किया जाता है, सालों साल से, हजारों साल से ये आयुर्वेद में यूज हो रहा है, ठीक है। इसको जल नीति कहते हैं। उससे क्या होता है कि यहाँ पे बहुत सारे बैक्टीरिया वायरसेस होते हैं इनिशियल स्टेज में, ठीक है, तो वो किल होने लगते हैं, वो मरने लगते हैं, पानी के थ्रू निकलने लगते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से वो किल होने लगते हैं। अगर मान लो कि ये आप नहीं करना चाहते या नहीं कर पा रहे हो, तो आप क्या करना, एक इतना बड़ा ये ले लेना, बर्तन ले लेना थोड़ा बड़ा साइज का, और उसको बॉईल कर लो, ठीक है, पानी को बॉईल कर लो, और उसमें ऐसे करके सिर में कपड़ा डाल लो और उसको मतलब सांस लेना है, छोड़ना है, ठीक है। इसको 5 मिनट्स करना है, ठीक है, 5 मिनट्स करना है, ठीक है। और इसी से आपका ये जो नोज का ये है वो हीटअप हो जाएगा, 1 डिग्री टेम्परेचर बढ़ जाएगा, तो वहां के जो बैक्टीरिया वायरसेस है वो किल हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आप कर लो, 5 मिनट्स कर लो, और आपका उसके बाद आप देखना कि आपके जो फीवर का जो टेम्परेचर थे, बॉडी एक था, बॉडी पेन था और वीकनेस वगैरह, वो थोड़ा गायब हो चुका है, ठीक है। तो इसको है ना, उसके बाद आपको 1 घंटे का ब्रेक लेना है। उसके बाद 1 घंटे बाद ये जो ये है प्रोसेस है, इसको दोबारा से रिपीट करना है, ठीक है। तो उसके बाद आप देखना कि 2 घंटे में आपका जो फीवर, कफ एंड कोल्ड सारा गायब हो चुका है, ठीक है। आपको पता ही नहीं चलेगा
कब बैक्टीरिया वायरस आया और कब खत्म हो गया, ठीक है। तो ये बहुत ज्यादा अच्छी चीज है। तो इसी तरह से आप करोगे, आपका फीवर, कफ एंड कोल्ड तीनों गायब हो जाएगा, ठीक है। देखो ये 90% लोगों को तो इसी से ठीक हो जाएगा, लेकिन जो 10% लोग हैं जो अपने जिनका इम्यूनिटी अच्छी नहीं है, जो ट्यूबरकुलोसिस मतलब टीबी के पेशेंट्स है या HIV के पेशेंट्स है, उनको या उनके इम्यूनिटी अच्छी नहीं है, ठीक है, तो उनको जो है और थोड़ा सा इसमें ऐड करना है, ठीक है। तो इसमें क्या करना है आपको, मान लो किसी को सर्दी जुकाम है, तो आपको सर्दी है या खांसी है, कुछ भी है, उसमें आपको क्या करना है, ये एक हल्दी ले लेना, हल्दी ½ स्पून ले लेना, ठीक है, और उसको 1 कप पानी में बॉईल करके, ठीक है, उसके बाद उसको शिप शिप करके पियो। इसको 2 बार, दिन में 2 बार या 3 बार पी सकते हो, ठीक है, मिनिमम 2 बार पीना, ठीक है। और उसके बाद जो मैंने ये करना, जो बाउल लेके ऐसे आपको भाप लेने को कहा, उसको आपको 2 टाइम करना है, ठीक है, अगर जुकाम है तो, ठीक है। और अगर सिर्फ कफ है, मतलब आपको खांसी हो रही है, तो आपको क्या करना है, 2 कली आप लहसुन का ले लेना, ठीक है, और 4 या 6 आप काली मिर्च ले लेना, उसमें थोड़ा सा ऑनियन मिला लेना, थोड़ा सा अदरक मिला लेना और थोड़ा सा गुड़ मिला लेना, और उसमें आप एक काम करना, हनी अगर मिलता है आपके घर पे है तो हनी भी उसमें मिला लेना, ठीक है। और इसको सारे को एक साथ चबा के अच्छे से 2 से 3 मिनट इसको अच्छे से चबाना है, चबा के उसको खा लेना है, ठीक है। तो इसको 3 टाइम करना है आपको। ये एज ए मेडिसिन बहुत अच्छा काम करता है कफ एंड कोल्ड के लिए, ठीक है। तो ये इसको अगर 3 टाइम करोगे आप, बहुत ही अच्छा रिलीफ मिलेगा आपको, ठीक है। और उसके बाद मान लो किसी को कफ है, मतलब कफ हो गया और कफ जम गया है, ठीक है, तो उसको क्या करना है, अनार लेना है, ठीक है। अनार आप ले लिया, उसको छुड़ा लिया, उसको 3 से 5 मिनट तक उसको अच्छे से फ्राई कर लिया, ठीक है। फ्राई मतलब ऑयल वगैरह नहीं, गर्म करना है सिर्फ, ठीक है। तवे में उसको अच्छे से गर्म कर लिया, उसको गरम गरम खा लेना है, ठीक है। तो इससे आपका जो कफ है बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप कर लेना। और इसके बाद जो आप उस दिन का, अगर जिसको देखो 2 घंटे में ठीक हो गया, उसको ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस एक दिन क्या करना, राइस छोड़ देना, ठीक है। क्योंकि ये जो राइस है ये हमारे टेम्परेचर को बढ़ाती है, फीवर वगैरह को बढ़ाती है, ठीक है। तो एक दिन वो राइस मत खाना, आप रोटी खा सकते हो। दलिया सबसे अच्छा है, पतंजलि में दलिया आता है, मल्टीग्रेन दलिया, वो बहुत अच्छा है, क्योंकि ये बहुत जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है। और बॉडी जब डाइजेस्ट हो जाएगा ना, तो बॉडी को टाइम मिल जाता है जो भी प्रॉब्लम्स बॉडी में हुई है वो रिकवर करने में और उसको ठीक करने में, ठीक है। तो बॉडी को अच्छा खासा टाइम मिल जाता है, ठीक है। तो इसीलिए जो वही खाना खाना है जो बहुत जल्दी डाइजेस्ट हो सके। फ्रूट्स आपको खा सकते हो, ऑरेंज हो गया, कोकोनट वाटर अगर कोई ये कर सकता है तो कोकोनट वाटर बहुत अच्छा है। कोकोनट वाटर का अगर कोई फास्टिंग कर सके उस दिन तो बहुत अच्छा है। अगर नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, कोकोनट वाटर, ऑरेंज, ये सब आप खाओ, और टोमेटो, खीरा, ठीक है, ये सब आप खाना। उस दिन आप गर्म पानी ही पीना, ठीक है, ठंडा पानी नहीं पीना है, गर्म पानी पीना है, ठीक है। और हो सके तो मेडिटेशन करो, मतलब खुश रहने की कोशिश करो। ये जो खुशियां होती है ना, मतलब जब इंसान हैप्पी रहता है ना तो उसकी इम्यूनिटी बहुत अच्छी रहती है, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेना, खुश रहना, ठीक है, ज्यादा सोचना नहीं है, ठीक है। कोई अगर पूजा करना चाहता है पूजा करो, कोई मेडिटेशन करना चाहता है मेडिटेशन करो, किसी तरह से मतलब माइंड को कूल रखना है, शांत रखना है, ठीक है। और ये जो चीजें ये सिर्फ फीवर, कफ एंड कोल्ड के लिए नहीं, कोई भी बीमारी के लिए, ठीक है, कोई भी बीमारी के लिए ये चीजें अच्छी होती हैं, ठीक है। तो ये आप करो, डेफिनेटली आपका एक ही दिन में सब कुछ गायब हो जाएगा, ठीक है। अगर मान लो किसी को नहीं हुआ तो इस प्रोसेस को आप नेक्स्ट डे भी कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट डे कर लेना, बहुत ही अच्छे से, बहुत आराम से ये ठीक हो जाएगा। कोई डॉक्टर्स की जरूरत नहीं है। आज के टाइम पे देखो लोगों को गुलाम बनाया जा रहा है कि मतलब कुछ भी बोला जाता है, ये इंजेक्शन लगा लो, बच्चों तक को लगा लो। अरे यार ऐसा नहीं होता, देखो बॉडी ऐसे काम नहीं करती है। अगर आप इंजेक्शन ना लगाओ, अगर आप घर पे भी बैठ जाओ ना तो फ्लू फिर भी हो जाता है, क्योंकि आप किसी से तो बात करोगे, आपके घर में कोई भी एक भी मेंबर अगर बाहर जॉब कर रहा है तो उसके थ्रू जो है वो फ्लू आ जाता है, ठीक है। और ये एयरबॉर्न होता है, हवा के थ्रू भी ये फैलता है, हवा के थ्रू, पानी के थ्रू, तो ये फैल ही जाता है, आप बंद नहीं कर सकते। जैसे कि अभी के टाइम पे स्कूल्स वगैरह बंद कर रखा है,
तो लेकिन फिर भी जब दिल्ली में एक सर्वे हुआ था, सीरो सर्वे करके, वो एम्स ने करवाया था, और इसमें देखा गया 98% बच्चों में जो है ये जो कोरोना का वायरस है वो आके चला गया है, मतलब उनको फीवर वगैरह आके ठीक होके चला भी गया है, ठीक है। और बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं चलता, उनको कोई सिम्टम ही नहीं आते, फीवर एंड कफ एंड कोल्ड का कोई सिम्टम ही नहीं आते, क्योंकि इम्यूनिटी बहुत अच्छी है। जिनकी इम्यूनिटी बहुत अच्छी होती है ना, मतलब उनको पता ही नहीं चलता कब बॉडी में एंटर किया, कब बॉडी फाइट करके विन हो गया, ठीक है। तो ये देखो, इम्यूनिटी पे ही सब कुछ डिपेंड करता है, बाकी सब कुछ बकवास है। मतलब ये जितने मतलब डराए जाते हैं इंसानों को, उसके बाद हॉस्पिटल्स में लूटा जाता है, मतलब हद हो गई है। मतलब हर चीज की एक लिमिट है, बट लिमिट क्रॉस कर गया। मतलब इंसान को देखो, आज के टाइम पे इंसान को नॉलेजेबल होना एक बेसिक चीज है। बॉडी कैसे बनी है, किस तरह से बनी है, क्या चीज उसके लिए अच्छा है। जैसे कि बॉडी का अगर सिंपल चीजें देखें, बॉडी अल्कलाइन है। अल्कलाइन मतलब जो नेचुरल फूड्स है ना, उसके लिए ही बॉडी बनी है, फ्रूट्स वेजेस, और इसको रॉ फॉर्म में खाया जाए ना, तो देखिएगा आप, जैसे कि हमारे में लाइफ है ना, वैसे फ्रूट्स वेजेस इन सब में लाइफ होता है। देखिएगा आप, अगर किसी पत्ते को या फ्रूट्स को ले लो, वो स्टार्टिंग में ग्रीन रेड होता है या फिर येलो होता है, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे वो डल होने लगता है, उसका कलर फेड होने लगता है, मतलब उसमें लाइफ जो है वो खत्म होने लगती है, ठीक है। तो जिस टाइम पे वो लाइफ होती है ना, उस टाइम पे खाया जाए तो वो बहुत ही अच्छी होती है। तो इसी तरह कुक फूड इसीलिए उतना अच्छा नहीं होता है, और ये जो फास्ट फूड वगैरह है वो तो मतलब बस इंसान के लिए बना ही नहीं है। मतलब मान लो पॉइजन है ठीक है, तो एक स्लो पॉइजन है जो हर किसी को बीमार कर रहा है। आजकल लोगों को लगता है कि मैं कुछ भी कर लूं, क्या फर्क पड़ता है, डॉक्टर्स तो है ही, बट ऐसा नहीं होता है। देखो मैं एक एग्जांपल देता हूँ। ये पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा डॉक्टर्स और हॉस्पिटल्स यूएसए में है, और सबसे ज्यादा बीमार लोग है यूएसए में। सबसे कम डॉक्टर्स है जापान में, और सबसे कम बीमार लोग जापान में है। उनकी जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है, मतलब कितने साल जीते हैं, तो उसकी एवरेज लाइफ जो है जापान में सबसे अच्छा है, और यूएसए में सबसे कम है। पूरी दुनिया में सबसे कम लाइफ एक्सपेक्टेंसी है, मतलब वो लोग कम उम्र तक जीते हैं और जल्दी मर जाते हैं। तो इससे पता लगता है कि डॉक्टर वगैरह कुछ नहीं कर पाता। अगर आपका लाइफ स्टाइल ठीक नहीं है, इम्यूनिटी ठीक नहीं है, तो आप और ज्यादा डॉक्टर हॉस्पिटल खेलते हैं ना, वही सबसे पहले ऊपर जाते हैं, ठीक है। तो आप देख लो आपको कैसे ठीक होना है, किस तरह से ठीक होना है। मैं तो बोलूंगा बस एक बार ऐसा ट्राई कर लो आप। डेफिनेटली मैंने जितना अपना एक्सपीरियंस ऑब्जर्व किया है और जितने लोगों को मैंने ठीक किया है, जो मेडिसिन लेते हैं उससे ज्यादा जल्दी जो मेडिसिन नहीं लेते हैं वो लोग ठीक हो जाते हैं। अगर कोई कुछ नहीं करता ना, तब भी वो ठीक हो जाता है। लेकिन आप जरूर करना, ठीक है। जो भी प्रोसेस मैंने बताया वो आप जरूर फॉलो करना, ठीक है। और इस वीडियो को लोगों तक पहुंचाओ, ताकि हर कोई अपना डॉक्टर खुद बन सके। आज के टाइम पे है अपना डॉक्टर बनना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो और फीवर, कफ एंड कोल्ड, ये फ्लू के लिए एक विटामिन सी जो है बहुत अच्छा काम करता है। तो इसके लिए आंवला आप खा सकते हो, ठीक है। आंवला अगर ऐसे नहीं खा सकते हो तो चूरन बना के आप खा सकते हो। आंवले का मुरब्बा भी आता है, तो आंवला बहुत ही अच्छा बेनिफिशियल है। उसके बाद विटामिन सी आपका मटर में है। अभी ठंड का टाइम है तो मटर आपको मिल जाएगा, तो मटर बहुत खाना है, भरपूर खाना है। टमाटो भरपूर खाना है, ऑरेंज भरपूर खाना है। कोकोनट वाटर खा सकते हो तो बहुत अच्छा है। आंवला बहुत अच्छा है, ठीक है। तो ये सब चीजें आप उस दिन यूज करो, ठीक है। मान लो 1 दिन 2 दिन आपका कुछ डिस्कम्फर्ट रहता है, तो आप उस टाइम पे यूज करो, और जितना मैंने प्रोसेसेस बताए सब कुछ आप फॉलो करो, ठीक है। डेफिनेटली आप इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर आप इससे पहले मेडिसिन खाते थे तो मेडिसिन आप छोड़ दोगे। ये अगर प्रोसेस अगर आपने कर लिया तो मेडिसिन आपने छोड़ दोगे और डॉक्टर आप भूल ही जाओगे, ठीक है। ओके, थैंक यू। और ये वीडियो सब तक पहुंचाइए ताकि हर कोई अपना डॉक्टर बन सके, और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए अगर आपको पसंद आया, ठीक है। थैंक यू।